देखिए गाइस, पूरा बारिश हो रहा है यहाँ अंडाल में। यहाँ देखिए आप लोग, खतरनाक बारिश हो रहा है गाइस यहाँ। तो गाइस देखिए गाइस, मैं आपको उधर से भी दिखाता हूँ, चलिए चलते हैं उधर। तो गाइस हम लोग अपना इधर ये वाला साइड में आ चुके हैं। यहाँ पे पूरा बारिश ही बारिश हो रहा है। तो गाइस ये हाल है कुछ अंडाल का। और जाकर चाहते होंगे सब्सक्राइब लाइक से जरूर कर दीजिएगा। और इधर भी देखिए ये हाल है अंडाल का। तो गाइस मिलते हैं अगले ब्लॉग में। ब्लॉग आने वाला है जो देखिए।